हेलो दोस्तों, अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हैं इंस्टाग्राम या फेसबुक या यूट्यूब पे कॉमेडी या रोस्टिंग टाइप का वीडियो बनाते हैं तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि जब आप अपनी वीडियो में फनी साउंड इफेक्ट यूज नहीं करते हैं तो आपकी वीडियो की जो क्वालिटी है बहुत ही खराब हो जाती है, जिसकी वजह से आपकी वीडियो को लोग देखना पसंद नहीं करते हैं और आपकी वीडियो को स्किप करके चले जाते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपनी वीडियो के लिए अच्छा फनी साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करेंगे, जिसे यूज करने के बाद आपकी वीडियो को लोग फुल वॉच करेंगे और आपकी वीडियो को देखेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिना टाइम वेस्ट करते हुए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डर पे। तो दोस्तों फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पे आ जाना है। मोबाइल के स्क्रीन पे आने के बाद आपको अपने मोबाइल फोन में गूगल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। गूगल एप्लीकेशन हर किसी के मोबाइल फोन में होता है, तो गूगल एप्लीकेशन को ओपन करिएगा। जैसे ही ओपन करते हैं तो आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है माई इंस्टेंट। तो दोस्तों माई इंस्टेंट सर्च करिएगा, जैसे कि मैं पहले से सर्च करके रखा हूँ तो इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे फर्स्ट वाली वेबसाइट आगे आ चुकी है। तो दोस्तों आपको ऐसा ही देखने को मिलेगी फर्स्ट वेबसाइट, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे अनलिमिटेड बहुत सारे फनी साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं ट्रेंडिंग में। तो दोस्तों चलिए मैं यहाँ से आपको सुना देता हूँ, मतलब ओपन करके। तो दोस्तों आप अपने मूड के हिसाब से भी आप फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको करना कुछ नहीं है, यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे लिखना है हिंदी फनी साउंड इफेक्ट, हिंदी फनी साउंड इफेक्ट, फनी साउंड इफेक्ट। यहाँ पे सर्च कर देना है। इस तरह से सर्च कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे आपको नीचे में हिंदी फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने का मतलब सॉरी फनी साउंड इफेक्ट सुनने को मिल जाते हैं। तो चलिए मैं इस पर भी क्लिक करके दिखा देता हूँ। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे इस तरह से फनी साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। आप जैसा चाहें वैसा फनी साउंड इफेक्ट यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको लाइफ टाइम में कोई भी कॉपीराइट का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि इसे डाउनलोड कैसे करना है। डाउनलोड करना बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है, आपको करना कुछ नहीं है। आपको ये जो लाइन ग्राफ देख रही है नीचे लिखा हुआ, आपको उसी पे क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करके आपको नीचे में स्क्रॉल डाउन करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे MP3 डाउनलोड देखने को मिल जाता है। आप इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका जो फनी साउंड इफेक्ट है आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। गाइस अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा होगा तो आप अपनी वीडियो के लिए अच्छा फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना सीख गए होंगे। बाकी आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जोर से कमेंट करिएगा। बाकी लव यू, अपना ध्यान रखना। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।